नमस्कार, मैं हूं अंजलि और आप देख रहे हैं KTN न्यूज। तो चलिए शुरुआत करते हैं आज की प्रमुख खबर से। युवक और युवती के पास से मिला मरा हुआ मोर। राष्ट्रीय पक्षी मोर को मार कर ले जाते एक युवक और युवती को आसपास के क्षेत्रवासियों ने कड़ी मशक्कत के बाद गांव वासियों ने घेरा डालकर पकड़ लिया। उनके पास से एक मोटरसाइकिल व मरा हुआ मोर और कुछ लकड़ियां मिली हैं। अजमेर से संवाददाता जितेंद्र रावत की रिपोर्ट। आज सुबह 11 से 1 बजे के बीच में ये 4-5 बागरे समाज के लोग हैं जो ये राष्ट्रीय पक्षी मोर का शिकार करके और इसका व्यापार भी करते हैं। और इस क्षेत्र में जैसे जयसिंह जी को पता चला तो गांव के युवाओं को इन्होंने सूचना करी और सारे गांव के युवा यहाँ मिलकर उनको ढूंढा। बाकी 3-4 जो है जो फरार है वो भाग गए और 2 मौके पे यहाँ दबोचे गए। एक तो लेडीज़ है और एक जेंट्स है और एक मोवर और एक मोटरसाइकिल। मौके पे पुलिस को फ़ोन करा और पुलिस आके उनको अरेस्ट करके अभी ले गई है और फॉरेस्ट गार्ड को भी अभी फ़ोन करा है तो वो भी यहाँ पे मौके पे पहुँच रहे हैं। और हम यही प्रशासन से यही दरख्वास्त करना चाहते हैं कि जो राष्ट्रीय पक्षी का जो दिन दहाड़े जो शिकार हो रहा है इस पे सख्त से सख्त कार्रवाई करे और कदम उठावे। कहाँ के थे ये ब्यावर रोड के हैं और कुछ ब्यावर साइड के है, कुछ कोटड़ा साइड के है। ये इनका एक समूह है जो जंगल इलाके में जाके और राष्ट्रीय पक्षी मोर का शिकार करते हैं। आज कितने थे युवक? यहाँ करीब 5 से 6 है और गांव के सारे युवा ने मिलके पहाड़ में ढूंढा भी है। वो लड़के भाग गए, कोई नीचे की तरफ सिटी की ओर निकल गए। अब उनके खिलाफ अज्ञात के खिलाफ भी मुकदमा दर्ज होगा और बाकी जो है कौन है ये 2 बताएंगे। आपका परिचय? मेरा नाम महेंद्र सिंह बोराज है। ये बोराज गांव चामुंडा माता मंदिर रोड है। ये मुझे सूचना मिली कि कुछ 4-5 लोग हैं जो यहाँ रास्ते में लड़ रहे हैं और किसी मोर का शिकार करके बांध रखा है। तो मेरे को पहले मैं इनको देख के भी गया था जब मैं मंदिर जा रहा था तो मेरे को ये इतना मालूम नहीं था कि ये कुछ ऐसी हरकत करके आए हैं। जैसे मेरे पास किसी का फ़ोन आया कि वहाँ 4-5 बंदे चामुंडा रोड पे खड़े हैं, आपस में लड़ रहे हैं और अपनी गाड़ी के पीछे एक बैग लटका रखा है जिसमें मोर को बांध रखा है। जैसे ही मैंने सूचना मिली मैं नीचे आया और जैसे ही मैंने इनसे चेक करना चाहा तो ये 5-6 थे तो मेरे 2-4 बंदे मेरे लूँगे और जो बंदा था जो वो इधर नीचे लेके भागा इसको झाड़ियों में छिपा के फिर आया। फिर हम जब तक मैंने एक दूसरे को सूचना दी और जब तक आए जो एक लेडीज साथ में आई और एक बंदे को नीचे से पकड़ के मोर को मार के लेके जा रहे थे? बिल्कुल, ये मार के ये सुबह से बैठे थे कि नीचे। लगभग कितने जने थे ये कम से 5 से 6 जने हैं, इसमें 2 लेडीज है और 4-5 जेंट्स है। ये बाकी फरार। जी बिल्कुल, इतला की गंज थाने पे पुलिस आई मौके? बिल्कुल मौके पे आई है और उनको वन विभाग की टीम को भी इतला दी है, वो भी पहुंच रहे हैं और आगे। और एक लेडीज और एक जेंट्स को मौके से बरामद कर लिया और बाकी फरार है। हाँ, मौके से मोर को भी बरामद कर लिया। जहाँ झाड़ियों में फेंका इन्होंने वहाँ से हम ग्रामीणों की मदद से झाड़ियों से निकाल के लेके आए। ये चामुंडा माता रोड है, बोराज गांव। आपका नाम? मेरा नाम जयसिंह रावत। खबरों में अब तक के लिए बस इतना ही। मिलते हैं फिर ऐसे ही किसी बड़ी खबर के साथ। तब तक के लिए नमस्कार और देखते रहिए KTN न्यूज।